बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जी आयानू जिਉਂਦੇ वास्ते रहो जी, जिथे भी रहो माशाअल्लाह। तो ये जनाब मैं बना रही थी नाश्ता। तो आजकल चूँकि छुट्टियाँ चल रही हैं तो ये कुछ हैबिट्स, कुछ आदतें ख़राब सी हो गई हैं, बिगड़ सी गई हैं कि बच्चे भी लेट उठते हैं, उनके साथ साथ हम भी ज़रा लेट हो जाते हैं। तो फिर बच्चे जो हैं ना अभी वो नहीं उठे थे, सो रहे थे, तो मैं नाश्ता बना रही थी। मैंने सोचा नाश्ता बना के ना तो फिर उनको जगाती हूँ कि जी जनाब नाश्ता कर लें। तो यहाँ पे मैं रोटियाँ बना रही थी और आटा भी मैंने गूँधते हुए मैं क्लिप बना नहीं पाई क्योंकि एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ा हुआ था और एक हाथ से मैं जी ये वीडियो बना रही थी। ठीक है, ये देखें आपको पता चल रहा होगा। रोटी बेलते हुए भी मैं आपको नहीं दिखा पाई क्योंकि मैं रोटी बेल कैमरा रख के रोटी बेल लेती थी और फिर जी साथ मैं रोटी तवे पे डाल के तो एक हाथ से कैमरा पकड़ लेती थी। ठीक है, ट्राईपोड तो मैं लेके आई हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि इसने एक वीडियो में दिखाया था हमें, ठीक है, लेकिन यूज़ नहीं कर रही वो। एक्चुअली अभी मुझे सही से ना यूज़ करना नहीं आ रहा, उसकी मुझसे ना सही से एडजस्टमेंट ही हो पा रही ना। तो वो आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह मैं सीख जाऊँगी जैसे जैसे मैं उसको यूज़ करूँगी। एक्चुअली उसके ऊपर अभी कोई मैंने इतनी ख़ास तवज्जो नहीं दी, इसलिए मुझे ना उसकी कोई सही से समझ नहीं आ रही है। मुझे ज़रा डर सा लग रहा है कि कहीं ना उसके ऊपर में जो है ना ये मेरा मोबाइल फ़िट हो पाएगा नहीं, खुदा ना खास्ता नीचे गिर ना जाए। इस वजह से मैं अभी उसको ना इतना मतलब कॉन्फिडेंटली यूज़ नहीं कर पा रही ना। तो इंशाल्लाह यूज़ करेंगे तो यूज़ करना आएगा तो इंशाल्लाह सीख जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता से। ठीक है ना, अभी तो ये नया नया शुरू किया है ना मैंने काम, और जैसे जैसे मज़ीद मैं करती चली जाऊंगी तो मेरे इस काम में इम्प्रूवमेंट आती चली जाएगी और आपकी इनकरेजमेंट से ही आएगी। ठीक है ना, आप लोग मुझे इनकरेज किया करें। मैं हर व्लॉग में अक्सर आपसे ये कहती हूँ, शेयर करती हूँ और रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि आप जब व्लॉग देखते हैं ना तो इसको लाइक एंड शेयर भी किया करें और प्लीज़ इसके साथ साथ कोई अच्छा सा कमेंट भी किया करें, अच्छे अच्छे मशवरे भी दिया करें। ठीक है, आपकी इनकरेजमेंट की मुझे ज़रूरत है, आपके अच्छे मशवरों की मुझे ज़रूरत है, आपकी गाइडलाइन की ज़रूरत है। तो प्लीज़ मुझे गाइड किया करें। जैसे जैसे आप मुझे गाइड करेंगे वैसे वैसे मैं अपने इस काम में बेहतरी ला पाऊँगी। ठीक है जी, तो आपने अच्छे से कमेंट भी करने हैं, मैं बार बार कह रही हूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को जितने लोग देखते हैं ना सब्सक्राइब भी कर दिया करें। ये मेरे लिए आपका एक इनकरेजमेंट भी है और एक हेल्प भी है। ठीक है, तो इसमें तो आपको कोई मेरे ख़्याल में नहीं एनर्जी इतनी वेस्ट होती। तो प्लीज़ ब्लॉग देख भी लिया करें और इसको सब्सक्राइब भी कर दिया करें। देखिए अब हैं ज़बान सब्सक्राइब के ऊपर लड़खड़ा गई है मेरी, क्योंकि आप लोग करते नहीं है ना, कर दिया करें ना प्लीज़। अच्छा जी जनाब, तो गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, हद से ज़्यादा गर्मी है भाई। दिल को कुछ होता है, दिल घबराता है, बहुत ही गर्मी पड़ रही है। बाहर तो मुंह ही नहीं निकाला जाता। मैं सोचती हूँ जिन लोगों की मजबूरी है बाहर चलना फिरना या काम पे जाना, तो भाई आजकल इतनी गर्मी के मतलब इस मौसम में, इतनी शिद्दत की गर्मी के इस मौसम में ना सलाम है उनको भाई जो बाहर काम के लिए निकलते हैं, और निकलना ज़ाहिर है मजबूरी भी है। ये जनाब देखिए मैंने साथ लस्सी भी बनाई है ना। लस्सी पीती है सिर्फ मैं और मेरी बेटी, मेरा बेटा लस्सी नहीं पीता। ये दूध बॉयल करने के लिए मैंने साथ ही रख दिया था। तो पता नहीं क्यों भाई मैं बहुत ही समझाती हूँ, तरले भी करती हूँ अपने बेटे के कि गर्मियाँ हैं, इसमें लस्सी वगैरह पीनी चाहिए, पर वो है जी कि नहीं मानता। ये जनाब मैंने रखी थी, चने का सालन था, दाल थी, ठीक है जी, और साथ में अचार था। अचार तो मस्ट होता है ना, और मेरा अचार जो मैंने डाला था ना कैरी का भी वो ख़त्म हो गया है। तो इंशाल्लाह फिर नए सिरे से बनाएंगे इंशाल्लाह। तो ये जो थोड़ा बहुत है था ना, ये मैं लीमू का और थोड़ी सी ये आम का था और मिर्चें ये मैं लेके आई थी, क्योंकि नाश्ते में तो अचार मस्ट होता है ना, अचार के बगैर नाश्ता अच्छा नहीं लगता। तो जनाब ये देखें जी, आज मैंने करनी थी ये जो मैंने आपको बताया था ना, आपसे शेयर किया था कि मेरा जो है ना मोब ख़राब हो चुका है, तकरीबन कोई दो महीने हो चुके हैं ख़राब हो चुका हुआ है ना।
तो मुझे बड़ी मुश्किल पेश आ रही थी। टॉवल से मुझे वो सफाई करना पड़ती थी, तो टॉवल से मुझे कोई इतना ना तसल्ली बख्श काम नहीं लगता था ना। ऐसे लगता था जैसे फ़र्श पे ना लाइनें सी पड़ जाती हैं, फ़र्श को इतना साफ़ नहीं होता। और वैसे भी मुझे उससे आदत नहीं थी, मुझे शुरू से मैं ये मोप ही यूज़ करती थी, तो मुझे फिर ना इसी की आदत थी। तो मुझे बड़ी मुश्किल पेश आ रही थी जब से ये मेरा मोप ख़राब हुआ था। तो जनाब ये इस मोप की मुझे तलाश थी कि मुझे इस तरह का मिले। पहले मेरा दूसरा था ना जो आम होता है वो वाला था, तो इसकी मुझे तलाश थी कि मुझे इस तरह का मोप मिलना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मिल गया, मैं ले आई, ठीक है ना। तो ये देखें ये कितना इसका मतलब, अभी मुझे इसको भी इतना अच्छे से यूज़ करना नहीं आता है। ये मुझे ना मेरे बच्चे सिखा रहे थे कि मम्मा ऐसे ऐसे आपने करना है, इसको ऐसे ऐसे एडजस्ट करें, ठीक है। मुझे नहीं आता था तो वो मुझे सिखा रहे हैं और उनके कहने पे ही मैंने किया है। ये देखें आपको लग रहा होगा कि जैसे कोई अनजान बंदा ना, किसी के हाथ कोई नई चीज़ आ जाती है, उसको इस्तेमाल नहीं करनी आ रही, तो वो ऐसे मतलब हाथ पाँव मार रहा है। अनजान बंदा लग रहा होगा आपको, क्योंकि मुझे ये यूज़ करना नहीं आता, मैंने ये यूज़ नहीं किया था। मैं सिंपल सा जो मोप था ना वो यूज़ करती थी। तो ये मुझे था कि मेरे पास ना ये हो, तो ये अल्लाह का शुक्र है मुझे मिल गया। अल्हम्दुलिल्लाह इंसान जो चाहता है वो हो ही जाता है, अल्लाह ताला कर ही देता है कभी ना कभी। ये देखें ये कितना इजीली लग जाता है ना। बाज़ार में बड़े मुझे मोप मिल रहे थे दूसरे, वो वाइपर के साथ के बड़े बड़े ना, तो वो ऐसे ना छोटी छोटी जगहों पे नहीं जा सकते ना, कोने खुदरों में। मुझे यूं का पसंद था गोल, जो कि ना हर जगह चला जाए। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मिल गया, अल्लाह का शुक्र है जी। तो जी ठीक है, आज हमारे लिए ख़ास बात यही थी कि मेरे घर में आया था न्यू मोप, वो भी मेरा फेवरेट, ठीक है जी। तो ये मैंने नेट पे देखा था, तो मुझे ये था कि ये मुझे मिले। इसकी पिक्चर मैंने अपने हस्बैंड को भी भेजी थी कि जी इस तरह का आप बाहर से लेके आइएगा, ठीक है। तो वो तो अभी नहीं आए, तो फ़िलहाल मेरा ख़राब हो गया था मोप, तो फिर मुझे यहाँ से ये लेना पड़ा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह करे कि ये भी कुछ अरसा गुजार ही जाए। जैसे कि पुराना जो मोप था ना बहुत सस्ता था, लेकिन वो कुछ 4-5 साल गुजार गया था। चलें जी, इसी के साथ फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह की सपोर्ट रब रखा।